देखो देखो दोस्तों, मार्केट में एक ऐसा गैजेट आया है जिसे पहनने के बाद नीचे गिरते ही ऑटोमेटिक यह अपनी ईयर बैग खोल लेता है, जिसे देखकर यह पागल लड़का भी अपनी मम्मी के पर्स से पैसा चुराकर इस गैजेट को ऑनलाइन मंगवाकर इसकी अनबॉक्सिंग करने लगता है। ये पागल लड़का पैकेट से निकालकर इसे पहनकर थोड़ी चार्ज पर लगा देता है। क्या दोस्तों, सच में इस गैजेट को पहनने से इसका ईयर बैग ऑटोमेटिक खुलेगा या फिर इस लड़के के साथ पोपट हो जाएगा? लेकिन उसे देखने से पहले दोस्तों, आप लोग तो लड़कियों के वीडियो को तुरंत लाइक और सब्सक्राइब कर देते हो, लेकिन आज देखते हैं कौन कौन इस गरीब माँ के लिए लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड करता है। लास्ट में ये लड़का जैसे ही इस गैजेट को पहन के नीचे गिरता है तो सच में ये गैजेट अपना ईयर बैग खोल देता है। मतलब यार,